अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त आपका होस्ट शेख शहबाज आपको बर्ड्स लवर शेख शहबाज यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज से खुशामदीद कहते हैं। फ्रेंड्स, आज आपके साथ बहुत ही नायाब अपना प्रवासी और अपना अंटीक पेयर उसका शौक आपके साथ शेयर करेंगे। उम्मीद है आप सब दोस्तों को शौक पसंद आएगा। फ्रेंड्स, ये मेरे हाथ में इस टाइम अभी फीमेल, ये काले मुंह वाली ओरिजिनल शेखों वाली सियालकोट की ब्रीड। तो इनमें इतनी क्वालिटीज कि अल्हम्दुलिल्लाह जिस कबूतर के साथ भी इसको अटैच किया, शाम तक की परवाजें। गर्मियों में जेड की मैं बात करता हूँ, क्यों हम खुद अल्हम्दुलिल्लाह जेड की शौकीन है, खुद जेड का शो करने वाले हैं। तो इनको अगर टैडियों के साथ, कमगरों के साथ, जो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास ब्रीड्स पड़ी हुई हैं, चौधरी साहब वाले कमगर और दूसरे जिन भी कबूतरों में इनको क्रॉस दिया, लाल मोती वाले में, दूसरों में, फैसलाबाद वालों में, अल्हम्दुलिल्लाह इनके बहुत ही कम्पैक्ट और बहुत ही रिजल्ट और शामों तक परवाजें और कबूतरों की वापसियाँ अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की मेहरबानी से शाम तक की परवाजें आई हैं। और इनकी वापसी का एलिमेंट 110% अल्लाह की मेहरबानी से। तो फ्रेंड्स, आपके साथ शौक शेयर करते हैं। ये मेरे हाथ में फीमेल है। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और अपने यूट्यूब चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर दिया करें। ये काले मुंह वाली पट्टी ओरिजिनल शेखों वाली सियालकोट की ब्रीड, ये इसका पास फ्रेंड्स जिनको पकड़ा नहीं जाता, जिसकी वजह से ये अपने आप को बहुत ज़्यादा जो नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं, अपने आप को छुड़ाते हैं। ये इस फीमेल का पर अभी 10 पर साफ कर रही है। मैंने लगा दिया कि जब तक ये पर साफ होंगे तो ब्रीडिंग में आ जाएगी। ये इस फीमेल का फुल व्यू। तो फ्रेंड, अब आपके साथ इसके साथ जो हमने अपना नायाब कबूतर अटैच किया, उसका शौक आपके साथ शेयर करते हैं। फ्रेंड्स, अभी आपके साथ काले मुंह वाली पट्टी सियालकोट की ब्रीड, उसका शौक शेयर किया गया। उसके साथ हमने ये अपना बहुत ही नया पुराना जो हमारे ऐसे कम्पैक्ट कबूतर हैं, तो जिसको हमने जिन कबूतरों में क्रॉस किया, अल्हम्दुलिल्लाह उनके वापसी के एलिमेंट 110% 1000% हो गए। शाम तक परवाजें जेट की बाजियों में और अकलें अल्हम्दुलिल्लाह इंसानों से ज़्यादा। तो आपको इसके आपके साथ इसका शौक शेयर करते हैं। इस मेल का ये हमारा पुराना चपड़े ब्रीड के कबूतर। एक सेकंड खलो जा, ये इसका आइस क्लोजअप। इसको मैं ज़रा जल्दी से इसकी शॉर्ट वीडियो करके इसको छोड़ दूंगा कि इसने अपने बहुत ही पर तोड़े हुए, पहले भी इसको पकड़ा था। ये इसका पर, ये जोर जबरदस्ती में इसके पर तोड़ता जा रहा सारे अपने। ये ऐसी उल्लू के पट्टे कबूतर है ये वाले, ये अपने आप को पकड़ने नहीं देते। ये तो आपकी शौक में वीडियो बनाने के लिए इसको पकड़ा तो इसने अपने सारे पर तोड़ लिए। ये इसका दूसरा पर। फ्रेंड्स, जितनी गर्मी जेड में पड़ेगी, इनके वापसी के एलिमेंट उतने ही ज्यादा। अब आपको ये पेड़ इकट्ठा छोड़ के इसका शौक कराते, इसने अपने सारे पर तोड़ लिए। फ्रेंड्स, हमने ये पेयर लगाया हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह इनके बच्चों की परफॉर्मेंस बहुत ही आउट क्लास और आउटस्टैंडिंग इनकी परफॉर्मेंस है। जेड में जितनी गर्मी पड़ती है, अल्हम्दुलिल्लाह इनकी परवाजें 10 से 11 और 12 घंटे तक अल्हम्दुलिल्लाह जाती है, बगैर कुछ लिए दिए। उनको सिर्फ अपनी जो खुराक इनको पूरी करके, इधर मुँह कर लो। ये हमारे ओरिजिनल पुराने कबूतर और इसके साथ हमने ये सियालकोट की शेखों वाली काले मुंह वाली ओरिजिनल फीमेल इसके साथ अटैच की हुई है।
फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और अपने यूट्यूब चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर दिया करें। ये सब आप दोस्तों के प्यार, आप सब दोस्तों की चाहत, आप सब दोस्तों की मोहब्बत में नायाब से नायाब कबूतरों का शौक शेयर किया जाता है। और ये कबूतर अल्हम्दुलिल्लाह परवाजी हैं, रिजल्टेड हैं और नायाब हैं। ये सब आप दोस्तों के प्यार के लिए इनका शौक शेयर किया जाता है। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और अपने यूट्यूब चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर दिया करें। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक अपने दोस्त, अपने होस्ट शेख शहबाज उसको इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।